सावधान मेरे माता और बहनों, 1 दिसंबर सोमवार के दिन इस पवित्र माह की लक्ष्मी एकादशी पड़ रही है। यह साल की सबसे बड़ी तिथि और सबसे बड़ा दिन है। जिस भी घर की महिला इस दिन अपने घर की माता तुलसी कुंड के समक्ष एक चौमुखी दीपक को प्रज्वलित करके इस हल्दी के स्वास्थ्य वाले उपाय को करेगी, उस घर में सदैव धन धान्य में वृद्धि होगी। एक शुद्ध चौमुखी दीपक लीजिए, इसमें लंबी बत्ती का प्रयोग करें। अब एक सुपारी लीजिए, फिर एक चुटकी हल्दी माता तुलसी के समक्ष जाइए, फिर दीपक को प्रज्वलित कर दीजिए। अगले 10 घंटे में उपाय अपना असर दिखा देगा।